This is the 8th edition of Underground Talks. Let me brief a little bit about the need of such kind of forums. As you all know that we are living in a time of forced information. The Facebook, Twitter, Instagram, and so many different modes of communication, different modes of information are already existing. But still, I think that this one-to-one conversation, this lively conversation between two individuals is more important. Number one, we started this thing. I mean, you must be wondering why this is known as Underground Talk, though it is on the rooftop. So it is itself is an oxymoron. We started it last year from the basement. So it was very straight and very obvious to call it Underground Talk. We didn't realize that soon we will move to the rooftop. So life is about many surprises. Name is not important. Important is the person to whom we are going to hear. Important is the dialogue. I was primarily against with the title that let it be Underground Talk. Why it be Manish Pushkale? So this is more. So please, it is not about, you know, it is about the person who is going to be here. We started with the Rose, then we have Amitabh Dasji, then Ashok Vajpayee, Rajiv Lochan, Rajiv Sethi, Ramashankar Singh. So people from different streams, people from the different sensibilities and people from the different expertise, they all are coming and this is what we are interested in. Ek hum painters pe bada ek allegation lagaya jata hai ki एलिगेशन दूसरे नहीं लगाते हैं, ये हम ही लोग स्वीकार कर लेते हैं कि हमसे बात बात नहीं होती. मैं इस बात को, इस भ्रम को भी तोड़ना चाहता हूँ, क्योंकि जब पेंटर्स बात करते हैं तो उसमें एक अलग मिजाज होता है और उसका एक अलग रवानगी होती है. एंड दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. एवरी वन, ऑल दीज पेंटर्स, वी ऑल पेंटर्स, यू नो, वी डू अवर ऑन वर्क, बट एज बींग अ पेंटर वी आर क्रिएटेड आउट ऑफ मैनी सर्कमस्टेंसेज. शेयरिंग दोज सर्कमस्टेंसेज, sharing those stories is important. Finally, we see the painting. Here is the paintings. I mean, the painting, you can see the painting of Amitabh Das or Manu Parekh or Madhvi or Mona. You immediately will realize that this is a painting of this artist. But meeting that artist, is that journey, sharing that journey or hearing that journey is important. Just watching the painting is one thing. Of course, it is important. Well, I am thankful to you all. I welcome you all. Let me invite Manuda. Manu bhai, please. We are very thankful to you. Aapne aaj ki shaam aapke saath ek guftugu karne ka mauka mila hai. Doston, ek cheez aur bhi hai ki हम ये भी याद करते हैं कि अगर आज का दिन किसी राइटर से, किसी पेंटर से, किसी पोएट से कोइंसाइड करता है तो उसको भी याद कर लिया जाए. तो लकीली टुडे इज़ द बर्थडे, 92nd बर्थडे ऑफ कृष्ण बलदेव वैद, वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट फाइनेस्ट राइटर हु नाउ मूव टू अमेरिका एंड ही इज़ इन अ वेरी क्रिटिकल सिचुएशन राइट नाउ एंड ही इज़ सफरिंग ऑफ कैंसर. ही इज़ ऑलमोस्ट ऑन द लास्ट स्टेज. सो आज की शाम मनु भाई, उनसे आपसे बात करने के पहले मैंने सोचा कि क्यों ना कृष्ण बलदेव वैद को भी याद किया जाए. कुछ राइटर्स ऐसे रहे हैं जिनका पेंटर्स से बड़ा स्ट्रेट डायलॉग रहा है. कृष्ण बलदेव वैद इज़ वन ऑफ देम. सो बिफोर, दिस इज़ द वेरी फर्स्ट नॉवल ऑफ कृष्ण बलदेव वैद विच इज़ नोन एज बिमल उर्फ जाएँ तो जाएँ कहाँ. वेन ही रोट दिस नॉवल, बिकॉज ऑफ इट्स स्ट्रक्चर and because of the challenges of the language in it, it was initially basically was refused by all the publication houses. No one you know, took that chance or risk to publish this. It was 1962. So Badri Vishal Pitri in Hyderabad, he took this opportunity and he said that okay, let me publish it. So that was the time of Kalpana and all those things. So see, this is the very first novel of Krishna Baldev Vaid, and I want to read only one paragraph, the very first paragraph, that gives an idea and that also gives a reason for us to open the dialogue.
वो जिस तरीके से इस उपन्यास की शुरुआत करते हैं, द वे ही स्टार्टिंग, वो कह रहे हैं शुरू कहां से किया जाए, ब्रह्म से या भ्रम से, कार्य से या कारण से, कर्तारम से या अकर्तारम से, कर्म से या मर्म से, आह से या चाह से, समय से या स्थान से, राग से या रोग से, तप से या ताप से, इधर से या उधर से, भीतर से या बाहर से, बोध से या शोध से, शक से या शिकायत से, समष्टि से या व्यष्टि से, समस्या से या समाधान से, नीति से या नियति से, वहशत से या दहशत से, मौन से या मुस्कान से, धैर्य से या अधिरंग से, मोह से या मल से, भय से या कैसे, ऊप से या आग से, मुर्गी से या मिर्गी से, शिव से या शव से, ओम से या अहम से, शहर से या शून्य से, शोर से या संगीत से, परिवार से या प्रहार से, शिशु से या शिश्न से, धरा से या धुरी से, कला से या कलह से, बेसवा से या बांझ से, खून से या खराश से, घर से या घूरे से, सोच से या शौच से, पात्र से या पाठक से, शुरू कहाँ से किया जाए। ही स्टार्टेड हिज फर्स्ट नॉवल विद दिस वेरी बेसिक इंक्वायरी, हाउ टू बिगिन। आपने अपनी जिंदगी शुरू कैसे की? आपकी जिंदगी की शुरुआत कैसे हुई, वो क्या सर्कमस्टेंसेस थे, वो क्या माहौल था? अहमदाबाद में थे 1939, मनु भाई इस साल 80 बरस के हो जाएंगे, इतना लंबा जीवन, कुछ ऐसी बातें जो आपको लगता है कि जिनकी ऐसी केंद्रीय भूमिका रही, दो सर्कमस्टेंसेस जिसके कारण एक ऐसा माहौल आपके इर्द गिर्द बन गया कि आपने तय करा कि मैं पेंटिंग करूंगा, हालांकि शुरुआती तौर में आप थिएटर से जुड़े रहे। असल में जो तुमने जो ये पढ़ा उस हिसाब से तो मुझे लग रहा कि ऐसी बात बनते गई, कुछ मौके आते गए, कुछ सिचुएशन ऐसी सामने आती गई और यहाँ तक पहुँच पाए। तो बहुत कुछ ऐसी एक लेवल पे कॉम्प्लिकेटेड कुछ बात या बहुत मिस्टीरियस बात कुछ नहीं थी। बचपन में हर आर्टिस्ट को, हर बच्चा कुछ ना कुछ काम में, मैंने हाथ के काम में और ख़ास करके स्क्रैचिंग और एक लेवल की हाथ की एक्टिविटी में, तो ख़ास करके कोयला जब हाथ में आता है जी, तो कुछ लाइनें करने का, तो शायद ऐसी कुछ एक शुरुआत में मैं ड्राइंग करने लगा। और एक इंटरेस्टिंग इंसिडेंट ये था कि चौथी क्लास में, जो कि म्यूनिसिपल स्कूल में थी, और वहाँ अलग अलग टीचर नहीं हुआ करते थे अहमदाबाद की, अलग अलग अहमदाबाद में, तो म्यूनिसिपल स्कूल में एक ही टीचर सब सब्जेक्ट लेते थे, मगर जब ड्राइंग आता था तो उनको डर लगता था और मैं कुछ अच्छा ड्राइंग करता था। और मैं फोर्थ बी में था और फोर्थ ए में प्रवीण नाम का एक लड़का मेरे से भी अच्छा ड्राइंग करता था, उन्होंने शुरू किया था कि वो ब्लैक बोर्ड पे करे और ये देख के मुझे भी बुला गया। तो ड्राइंग के क्लास में मैं घर से तैयार करके आता था कि मुझे एक इमेज देख के ड्रॉ करनी है और बाकी के बच्चे स्लेट पे कॉपी करते थे। तो मैं एक सब्जेक्ट के लिए टीचर बन जाता था, तो मुझे एक ऐसी थोड़ी ज़्यादा भाव में मिलता था, तो मुझे एक लगा कि ये लाइन ही बिल्कुल इंटरेस्टिंग है कि जिसमें, तो ये कुछ शुरू में एक प्रोत्साहन मिलना ना जीवन में बहुत ही ज़रूरत है, मैंने वही आपको एक पहिया लगा देता। बाकी आपका खुद का इंटरेस्ट वगैरह तो होती है बातें, तो उसमें एक फोर्थ क्लास में ये, और फिर मैं फिफ्थ ईयर में हाई स्कूल में गया और वहाँ मुझे मुकुंद श्रॉफ नाम के बहुत ही अच्छे ड्राइंग टीचर मिल गए। तो फिर वो, उनका भी एक इंटरेस्ट ज़्यादा था क्योंकि उनको स्कूल ने एक साल पहले ड्राइंग टीचर ट्रेनिंग कोर्स करने के लिए भेजा था, जे स्कूल ऑफ आर्ट बॉम्बे में।
तो आते ही उनको मैं मिला हूँ, तो एक इंटरेस्ट भी उनका ज़्यादा था, तो उस तरह से एक रिलेशन बढ़ा, एक इंस्पिरेशन बढ़ा, और वो काफ़ी बड़ी उम्र में गुजर गए तब तक मेरा रिलेशन था उनके साथ। तो ये थी एक, जब पाँचवीं में मैं उनको मिला हूँ तो ग्यारहवीं तक तो मैं उनका स्टूडेंट रहा। बाद में जब मैं जेजे गया तो मैं उनको जेजे के आगे की एग्ज़ाम दिलवाता था और मैं उनको थोड़ा बताता था, तो इस तरह का एक रिलेशनशिप रहा। पर जेजे जाने का गाइडेंस आपको उन्हीं से मिला या कुछ और ऐसे? हाँ, वो एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है, मेरे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि मैं मैट्रिक के बाद घर में वेट कर रहे थे कि भाई हमारा लेवल मैट्रिक तक का था कि मैट्रिक पास हो गया और बाद में जॉब मिलेगी, और फैमिली से कोई भी नहीं था आर्ट सीन में या आर्ट लाइन में। तो मैंने घर में बोला कि एक साल और वेट करो, ड्राइंग टीचर ट्रेनिंग कोर्स करने में, तब अहमदाबाद में ये कोर्स खुल गया था, मैं गया वहाँ तो पता लगा कि ये तो जो ऑलरेडी ड्राइंग टीचर्स है उनको ट्रेन करने का कोर्स है। तो मुझे बताया कि आप यहाँ का एक ड्राइंग पेंटिंग का कोर्स अटेंड करो और फिर आपको उसमें से अच्छे होंगे तो दो तीन को हम लेंगे फ्रेशर को। तो मेरे लिए तो दो साल का कोर्स हो गया। फिर मैंने उनको पूछा कि एक साल में आप क्या सिखाएंगे, तो उन्होंने बताया कि पहली टर्म में वाटर कलर स्केचिंग और सेकंड टर्म में ऑयल। तो आई वॉज बोल्ड इनफ मेरी सिचुएशन के हिसाब से, तो मैंने कहा देखिए मेरे पास पैसे नहीं है तो मैं सेकंड टर्म ज्वाइन करूँगा चलेगा, और मेरे ड्राइंग टीचर के साथ तो मेरे रिलेशन है तो वाटर कलर स्केचिंग तो मैं करता ही हूँ रेगुलरली। उन्होंने हाँ कर और मैंने सेकंड ईयर सेकंड टर्म ज्वाइन किया, और मुझे एक ही इंटरेस्ट था कि कैसे करके पहला या दूसरा नंबर लाना है ताकि जो दो तीन फ्रेशर को लेने वाले हैं तो मुझे भी ले लेंगे। काफ़ी मेहनत करता था, तो हमेशा ऐसे मौके में कुछ लोग ऐसे आ जाते हैं, और हम जब कुछ बनते हैं ना तो ऐसे लोग ही बीच में उनका एक ऐसा योगदान होता है कि आपकी कैरियर को जिंदगी को एक पहिया लग जाता। तो दशरथ पटेल करके बड़े वेल नोन आर्टिस्ट उसी स्कूल के थे और पेरिस में थे, वो पेरिस से वापस आए तो उनका भी एक बड़ा इंटरेस्ट, उन्होंने मेरा काम देखा, तो दो तीन बार काम देखने के बाद तीसरी बार मेरे साथ एक बातचीत हुई और एक सेंटेंस से ही मेरा जीवन एकदम बदल गया, एक ही सेंटेंस, और नहीं तो मैं शायद आज यहाँ नहीं बैठा होता। उन्होंने कहा क्या करने वाले हो, मैंने कहा ड्राइंग टीचर का एग्ज़ाम दूंगा ड्राइंग टीचर होने, तो बोले नहीं तुम तो आर्टिस्ट बन सकते हो। तो मैंने कहा कि ड्राइंग टीचर बनना आर्टिस्ट बनना नहीं है, तो उन्होंने कहा ना, तो मैंने कहा फिर आर्टिस्ट बनने के लिए क्या करना होगा, तो उन्होंने कहा गो एंड ज्वाइन जेजे। अब मैं उस ज़माने में अहमदाबाद बड़ौदा इतनी बड़ी आर्ट कॉलेज थी तो भी कूद के वहाँ पहुँच गया क्योंकि उनके मुंह से जेजे निकला। फिर ऑफकोर्स मैंने इंक्वायरी की तो बड़ौदा में मुझे फर्स्ट ईयर से ज्वाइन करना पड़ता और वहाँ मुझे थर्ड ईयर में एडमिशन मिला, तो मुझे तो हो सके इतना कम साल चाहिए, और उनके मुंह से जैसे सेंटेंस ख़त्म हुआ है और मैं बिल्कुल क्लियर था कि मुझे ड्राइंग टीचर नहीं बनना है, और मैं अब ढूंढने लगा कि बड़ो बॉम्बे कैसे जाया जाए। तो उसमें घर में तो बोल नहीं सकते, ड्राइंग टीचर को जाके मैंने बताया कि ऐसा एक पेरिस से, और मैं ज़रा कहानी बोलने में अच्छा था, मैंने कहा पेरिस से आया हुआ एक आर्टिस्ट ने मुझे ये बोला है। तो ड्राइंग टीचर ने बोला भाई यार हमारे जीवन में ये सब कहाँ, तुम चुप रहो खाली। मैंने डिसाइड किया कि अब उनसे बोलने का ही नहीं है, घर में ऐसे से कहानी डाली। फिर एक दोस्त मेरे थे, वो बैचलर थे, सिनेमा देखने जाते थे चार पांच को लेके, खाना खाई खाना जाते थे दो चार को लेके। मैंने सोचा ये आदमी एकाध कम ले जाए सबको और मुझे उतना पैसा दे तो मैं मैनेज कर सकता हूँ।
तो मैंने उनको बताया, अगेन सेम पेरिस से आया हुआ एक आर्टिस्ट, उसने मुझे ये बोला है अगर आप मुझे 50 रुपया महीना भेजो तो मैं 6 महीने में कुछ मैं काम मैनेज कर लूँगा। उन्होंने कहा और दोस्तों को पूछ। मैंने कहा आपको पूछना है, आप हाँ करोगे तो मैं बम्बई जाता हूँ, ना करोगे तो आई विल बी ड्राइंग टीचर। तो बिल्कुल इस तरह से बात किया, तो उन्होंने हाँ करी और मैं बॉम्बे पहुँचा। बॉम्बे पहुँच के तो कमाल की एक दुनिया खुल गई, क्योंकि आर्ट कॉलेज था कमाल का, एजुकेशन। तो पढ़ने में भी बहुत मज़ा आने लगा। सुबह मैं स्केच करने जाता था, लैंडस्केप किया सारा दिन। मुझे लगा यार कुछ काम ढूंढने से ना तो बात बनेगी नहीं। और मैं दिन का रोज का खर्चा लिख के 30 दिन का उनको पूरा खर्चा लिख के भेजता था। मैंने उनके पैसे से सिनेमा भी नहीं देखनी है। तो उन्होंने 4 महीने के बाद मुझे बोला कि तू पागल है, इतना कम पैसे से कैसे रहता है, मैं तुम ज़्यादा मंगवा लो। तो मैंने ये कहा कि अब पैसा तो उतना ही भेजो मगर 6 महीना नहीं, अब 3.5 साल पूरा। और उन्होंने हाँ करी और फिर इस तरह से एजुकेशन पूरा हुआ। तो उस समय आपके बैचमेट्स कौन लोग थे? जी जी हाँ, एक तो बिल्कुल मेरे क्लास में सेकंड ईयर में जतिन दास था। अच्छा, जब आपका आपका थर्ड ईयर में एडमिशन हुआ था? मैं थर्ड ईयर में था तो सेकंड ईयर में, तो जूनियर हो गए वहाँ पे वो। हाँ, वो जूनियर थे। हाँ, एक और बरवे 2 साल आगे था, मैंने इट वॉज इन फिफ्थ ईयर और मैं थर्ड ईयर था। लक्ष्मण श्रेष्ठ था, जतिन वाले बैचमेट। और टीचर्स में पलसीकर, टीचर्स में पलसीकर साहब उस समय, पलसीकर साहब थे। और मनसाराम था, मनसाराम टीचर में पलसीकर। पलसीकर साहब के बारे में आप कुछ शेयर कीजिए, क्योंकि उन पे बात जैसी होनी चाहिए वैसी हुई नहीं, आपको लगता है ऐसा? पलसीकर मुझे लगता है कि बहुत ही जीनियस टीचर थे, आर्टिस्ट तो थे ही ग्रेट, थोड़े से कड़े दिमाग के थे और पुराने स्कूल के थे। अपमान करना, गुस्सा करना, कुछ भी बोल देना, मगर उनकी बात अगर सुन लो ना तो आपको काफ़ी, बने पुराने ढंग के टीचर थे तो काम जानते थे और सिखाना जानते थे। मेरे साथ ऐसा ही हुआ कि थर्ड ईयर में मुझे पता लगा कि यहाँ सबसे बड़ा कोई ग्रेट टीचर है तो पलसीकर है, और वो फोर्थ ईयर फिफ्थ ईयर के हैं, फोर्थ ईयर फिफ्थ ईयर के क्लास अंदर हुआ करते हैं। तो मुझे किसी ने बताया कि वहाँ जाके मंडे अगर आप इजल ले लो तो आपको अलाउड है। तो मैंने मंडे जाके इजल बुक कर ली, जल्दी गया और मॉडल का काम करने लगे। अब मैं अहमदाबाद से आया, कोई टीचर ऐसा जानता नहीं, तो मैं पेंसिल की तरह चारकोल पकड़ा था ऐसा हाथ टिका के, और वुडन फ्लोर हुआ करता था, और वो उस ज़माने में वुड के हाई हील वाले जूते पहनते थे, तो खाट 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 करके बड़ा ड्रामाबाज भी थे। नाना पलसीकर के ब्रदर थे, तो वो एक्टिंग का एलिमेंट भी था उनमें। तो वो सडनली पीछे से आया और मेरे हाथ जैसे आए, हाथ टिका हुआ देख के, वो तो चारकोल पकड़ने का तरीका नहीं है, तो उन्होंने जोर से चिल्लाया कि ये क्या हो रहा। और मैं भी थोड़ा सहम गया, मैंने कहा मैं समझा नहीं, बोले कोई चारकोल पकड़ने का तरीका है? तो मैंने कहा कि मैं अहमदाबाद से आया हूँ, वहाँ कोई ऐसा टीचर नहीं था तो मुझे इसलिए नहीं आता। लव वो तो सीधा, उस जमाने की स्कूल स्टाइल भी अलग थी, सीधा ब्रश उठा के आपके ही पेंटिंग में शुरू हो जाएंगे, एंड दैट विल बी ए लर्निंग लेसन। तो उन्होंने चारकोल लिया, दार दार मारा, तो इतना फास्ट चारकोल चलाते थे कि आधा चारकोल काम करता आधा नीचे, और सिर्फ मेरे बाजू देखते नहीं थे, तो इतने बड़े
और मैं एक और दूँ, फिर दो चार स्ट्रोक चारकोल नीचे, चार पांच बार हुआ, फिर मेरे तो चारकोल ख़त्म हो गए। तो हाथ किया और मैंने चारकोल रखा नहीं, मुझे बोला चारकोल दो, मैंने कहा सर चारकोल तो ख़त्म हो गए। तो उन्होंने वो टुकड़ा फेंका नीचे और बोला तुम पेंटिंग छोड़ दो, ठाक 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 करके चलने लगे। तो जब जा रहे थे तो मैंने कहा गुरुजी अब तो चारकोल चलाना आपसे ही सीखना है। तो बाद में कुछ क्लास चलते रहा, बातें सीखने लगी। तो एक बार वो अपने पेट स्टूडेंट के साथ बात कर रहे थे, तो मैंने वो उसके साथ दोस्ती जमाई थी। मैंने आई वॉज ऑल द टाइम मैंने कॉशिश कि कैसे करके नज़दीक जाना है। तो मैंने क्या बात कर रहे थे, बोले नहीं वो बोल रहे थे कि उनके घर आने के लिए, क्योंकि उनको कुछ एक बड़ा ऑर्डर मिला है, मैंने टीरक का पोर्ट्रेट करना था विधानसभा के लिए फुल साइज, तो स्ट्रेच करने के लिए। तो मैंने कहा मैं आऊँ, तो उसने हाँ करा, हम दोनों गए। अंधेरी उस जमाने में तो अंधेरी दूर तक जाना और हेल्प करवाई। अब वो तो एंट्री थी ना, मैंने एक बार गया तो एक तो रिलेशन बनना ही है। स्टेज पे करा के आए वापस, मैंने एक महीने के बाद उनको पूछा कि सर वो पोर्ट्रेट ख़त्म हो गया, अगेन सेम टेढ़ा जवाब, एक महीने में पोर्ट्रेट ख़त्म होता है, अभी खाली ड्राइंग पूरा हुआ है। अगेन मैंने कहा कि मैं देखना हूँ, तो हाँ करी। मैं संडे के दिन गया, माय गॉड वो एक पूरा चारकोल का ड्राइंग, मैं ज़रा भी एग्जैग्रेट नहीं करता, एक मलमल मल के कर्टन के पीछे टीड़क खड़े होने उस लेवल का ड्राइंग। और मैं देखते ही रह गया। उन्होंने एक बार देखा चारकोल ऐसे लगाते हैं, मैंने ये लोग काफ़ी कहीं एक जगह चाइल्ड लाइक होते हैं, मैंने तो जितना ईगो बड़ा हो साथ साथ ये भी, एक झटका लगाओ ना कैन चारकोल नीचे आ जाना चाहिए। और धोती देखी खद्दर की थी तो खद्दर ही लग रही है ना, मैंने तो ये एक मैंने बिगेस्ट लर्निंग लेसन था। और जेजे में उस जमाने में एक बाजू मॉडर्निटी थी, एक बाजू मिनिएचर का, मुझे लगता है एक सबसे बड़ा एक अच्छा अच्छी बात ये थी कि मिनिएचर कॉपी करवाते थे। मैं अगेन ऐसा एक कॉम्प्लिकेटेड मिनिएचर लेके क्लास में शुरू किया, घर में वहाँ जाके मैं रात को काम कर करके के लेके आया, और उन्होंने कहा ये तो अनफिनिश्ड है। मैंने कहा सर अब इसमें क्या बाकी रहा, उन्होंने तुरंत ब्रश लेके ब्लैक लाइन करके पानी लेके एक साइड सॉफ्ट कर दी, बोले मिनिएचर की लाइन ये होती है, अब तुम पूरा मिनिएचर करो ऐसे। तो मैंने एंटायर मिनिएचर, तो इस तरह के टीचर जो जो कि थोड़े डिफिकल्ट होते हैं मगर कमाल की बने। आई थिंक अभी भी कभी कभी मैं वो जब हाइलाइट्स लगाते थे तो इस तरह से ब्रश को उठा के वाइट, वर्मिलियन, हल्का सा सैप ग्रीन, वो तीनों को ऐसे उठाएंगे कि जो टच करके मारेंगे तो आधा मिक्स हो जाएगा मगर बाकी रेड और वाइट अलग ही होगा वहाँ, तो ऑप्टिकली आपको। तो ये सब जो छोटी छोटी बातें हैं जो, और मुझे लगता है कि ट्रेनिंग और पूरा क्राफ्ट सीखना तो बहुत ही ज़रूरी है, तो ये मुझे तो जीजे में आपके जो बैचमेट्स थे, चाहे वो मतलब चाहे सीनियर हो या जूनियर हो या आपके कुल मिला के जो आप सब लोग थे, आप लोगों का डायलॉग क्या था उस समय, आप लोगों का डायलॉग क्या था, आप लोगों की बातचीत क्या थी उस टाइम, जैसे बर्वे हैं और देखो ये सब, मैंने बातचीत तो होती ही नहीं, रास्ते में मिल गए एक बार नहीं, पर इतने समय तक आप लोग जीजे में रहे तो शुरुआत में नहीं हुई हो, लेकिन बाद में डेवलप हुआ डायलॉग, कुछ डायलॉग वाला कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता नहीं, ऐसे ही बातचीत होती कहीं। मुझे याद है एक बार मैं कंफ्यूज था, बर्वे मुझे सीढ़ी में मिल गया, मैंने कहा यार प्रभाकर ये चीज़ समझ में नहीं आती, वो वहाँ बैठ के खड़ा रोके कुछ मुझे बात समझा दी।
तो वहाँ बात खत्म भी होगी. तो उस तरह का एक ऐसी कॉन्शियसनेस, बड़ी इंटेलेक्चुअलिटी आई. नहीं, मैं उसकी बात भी नहीं कर रहा हूँ. एक हाँ, ऐसा कुछ नहीं होता था. मैंने आपको आपका काम करना है, सीख रहा है, कभी थोड़ी सी मंथली एक बार कुछ बात हुई थी. तो एक तो लड़के भी सब लैंग्वेज से लेके भाषा का प्रॉब्लम, फिर पेंटिंग की भाषा में भी क्या क्या बोले, एक लेवल की इनोसेंस होती है. माने ये जो द मोमेंट बातचीत वाली बात आती है तो ऐसा लगता है कि एक लेवल की इंटेलेक्चुअल प्रैक्टिस, और वो इतनी कॉन्शियसनेस होती नहीं. और जिनको जिनको ज़्यादा इंटरेस्ट हो ज़्यादा काम करते हैं, जो नहीं इंटरेस्ट हो कम होता है. काम तो ऐसे ही बहुत सहज भाव से चलता है, मुझे नहीं लगता ऐसी कोई. और उस समय आर्टिस्ट बनना भी ऐसा समझ में नहीं आता इतना. तो एक लेवल का आप एक ट्रेनिंग कोर्स कर रहे हो और इतनी हैवीनेस उस समय नहीं होती. तो ये जो बम्बई में जो आपके काम चल रहे थे उस समय, वो जो एक लैंडस्केप का जो भाव था, वो उस समय शुरुआत हो गई थी आपके काम में? हाँ, मैं मोस्टली ताज के सामने अपोलो बंदर पे जाके लैंडस्केप करके आता था. एक टेंशन पलसीकर साहब के साथ ये थी कि वो पोर्ट्रेट मास्टर थे, माने ही वाज वेरी गुड. और मैंने सुना है कि रजा साहब के साथ भी उनका एक टेंशन होता था, क्योंकि रजा साहब सिर्फ लैंडस्केप करते थे. तो एक बार मेरे साथ भी किया उन्होंने, मैं कुछ चार पांच लैंडस्केप इकट्ठे हुए होंगे तो लाके मैंने कहा सर आपको काम दिखाना है, बोले दिखाओ. द मोमेंट लैंडस्केप देखा, ने आई पहले बता दिया कि ही वॉज अ लिटिल बिट रूड ऑल्सो, वो सीधा फेंक दिया ऐसे लैंडस्केप. हाँ, जब गिरा ने तो कुछ इंटरेस्टिंग था, तो थोड़ा रुक गए और मुझे अंदर से हंसी आई के. और फिर उन्होंने उठा के मेरे साथ कुछ थोड़ी सी बातचीत, थोड़ा समझाया वगैरह. तो लैंडस्केप का जेजे में ऐसी कोई ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं थी. हाँ, तो ये तो मेरे ख्याल से मुझे फिगर से कोई इतना मतलब नहीं था. तो शायद वो हर आर्टिस्ट का एक स्वभाव भी काम करता है, और शायद थोड़ा सा मैं जिद्दी भी हूँगा कि जो मुझे नहीं करना है नहीं करूँगा. तो वो एरिया ने भी एक लेवल पे हेल्प किया. ये आपने एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात कही कि जेजे में लैंडस्केप को लेके उतना ज़्यादा एम्फेसिस नहीं था. लेकिन कुछ इम्पॉर्टेंट पिक्चर बर्वे का जैसे बात करें तो एक मेमोरी और द एलिमेंट ऑफ लैंडस्केप बड़ा प्रोमिनेंटली, मतलब ये एक इवन लक्ष्मण श्रेष्ठा का भी एक अपने अलग तरीके से मेरा बिल्कुल लैंडस्केप से मतलब है. मुझे इतना ज़्यादा ज़्यादा मैं हेड पेंट करता हूँ तो पूरे फिगर. तो मनु भाई ये कैसे, मतलब अपने प्रोमिनेंटली मेजरली जो लैंडस्केप की बात करते हैं तो जब बनारस की बात आती है तो कहाँ, एक तरफ विनोद बिहारी मुखर्जी से लेके हुसैन साहब से लेके वो आगे यंगर जनरेशन में भी कई जगह तक आती है. वाई ओनली बनारस? ये बनारस है, वाराणसी है या काशी है आपके लैंडस्केप? अब ये नहीं यार, ये तो नहीं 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 क्योंकि वो ये झंझट में ही मैं नहीं पड़ता. ये तो मैं बताया ना यार, बिल्कुल सीधा सीधा मामला चल रहा है. लैंडस्केप किया तो बनारस जाके किया. अब उसका मैंने, ये तो साहित्य वाली बात हुई तो ये मेरे में ना है. नहीं नहीं, ये तो जो है ये मैंने अभी तक कंफ्यूज भी नहीं हूँ. नहीं ये तो ये है या नहीं है. अच्छा, वैसे कंफ्यूजन के बारे में नहीं. नहीं वो तो ठीक है, वो तो ठीक है. लेकिन जो आप ही के टेक्स्ट की एक बात करता हूँ मैं, फेथ वाला कैटलॉग जो है आपका, फेथ वाला जो आपका फेथ टाइटल जो था आपका शो, उसमें बाकायदा इस पर चर्चा हुई है कि जब फेथ की बात होगी तो ये बनारस है या काशी है. ये मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग टेक्स्ट लगा था, मीरा ने लिखा था शायद ये टेक्स्ट, इफ आई एम नॉट रॉन्ग. बट उसमें ये सुंदर अनिता दुबे का, पर ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट ऑफ व्यू उसमें क्रिएट हो सकता है. और इसमें मेरे ख्याल से एक डिबेट या एक बातचीत की पॉसिबिलिटी इसमें क्रिएट होती है, बिकॉज द टाइटल्स आर ऑफकोर्स बनारस, लेकिन बनारस को लेके जो इंटरप्रिटेशंस हैं, अकेला शहर है जिसके तीन नाम हैं,
और तीनों नाम का अपना एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर भी है और क्रोनोलॉजिकल आइडेंटिटी भी है. आपने उनको बनारस कहा है, लेकिन अगर उसको काशी भी कहा जाए तो क्या बुराई है? कुल मिला के नाम तो बनारस के, लेकिन काशी जब कहते हैं तो फेथ का मामला आ जाता है, स्पिरिचुअलिटी का मामला. आपके काम का क्या संबंध है स्पिरिचुअलिटी से? है कुछ संबंध? देखो, एक तो लैंडस्केप में इंटरेस्ट था ही. अब ये जो बनारस है वो बीच में एक कलकत्ता का एक पीरियड पूरा गया है, हाँ, 10 साल का. और मैं कलकत्ता से जिस तरह के अनुभव हुए, जिस तरह का मैं इम्प्रेस हुआ कलकत्ता से, तो जब मुझे यहाँ आ जाना पड़ा दिल्ली, तो बीच में हम अभी बात कर रहे हैं तो कलकत्ता की बात नहीं हो रही है, वो बाद में करेंगे. 75 मगर मैं 65 to 75 दस साल कलकत्ता में था. तो जब मैं दिल्ली आया तो मुझे कुछ काफ़ी कन्फ्यूजन था कि कलकत्ता मेरे लिए ऐसा एक शहर था कि कलकत्ता ने बहुत बहुत कुछ दिया था, और सडनली एक डार्क डिंजी छोटे बक्से से उठा के मुझे एक बड़े एक अच्छे पार्क में बिठा दिया. चारों बाजू फूल तूल दिखाई रहे, मुझे समझ भी नहीं आया कि क्या पेंट करना और क्या नहीं. मैं कुछ रिलेशन ही नहीं बना पाऊँ, तो काफ़ी दुखी था. 2-3 साल ऐसे ही गए. फिर मुझे ख्याल आया कि मैं कभी हुसैन साहब से बात करी कि मेरे प्रॉब्लम की, राम कुमार से बात करी, जोगन चौधरी से बात करी, तो मुझे लगा कि मुझे एक जगह से मतलब है, और जो जगह मेरे लिए कलकत्ता थी अब वो जगह नहीं रही मेरे लिए. दिल्ली से मेरा उस तरह का कांटेक्ट नहीं हो रहा था. तब मुझे लगा कि मैं कल बनारस एक बार गया हुआ था बॉम्बे से, मेरा एक फ्रेंड था तो उसको मैं और माधवी गए थे, तो थोड़ी एक रॉनेस देखी थी. और उसकी गली घर जो था वो बनीकर्णी का घर घाट जाने के ही मोड़ पर थी गली, तो रोज ही सुबह राम बोलो राम ही सुनाई देता था. तो एक सडनली एक लाइफ से मतलब लग रहा था. तो मैंने कुछ सोचा और माधवी ने भी सपोर्ट किया कि तुम जाओ. तो मैं लतिका और बलबीर से बात की. मैंने कहा मुझे बनारस आना है, वो लोग वहाँ पढ़ा रहे थे, तो उन्होंने कहा तुम आओ और हमारे घर ही रहना. तो मैं गया और उसको मैं बलबीर को समझाया कि भाई मैं बड़ा दुखी हूँ अभी, तो तुम कॉलेज वॉलेज में सब बुलाने की ये वो अगर बातें नहीं करना, क्योंकि मुझे तो यहाँ कुछ ढूंढना है, अगर रास्ता नहीं बनेगा तो फिर तो भी कुछ. बलबीर उसने स्टूडेंट के सामने एक डेमोन्स्ट्रेशन का प्रोग्राम कर लिया. अब उस ज़माने में मैंने फिर एक कैनवास था, हेड बनाने की शुरुआत की. तो पहले यहाँ से ड्राइंग शुरू किया चारकोल से, नाक बनाया, नाक के बाद होठ पूरा दाढ़ी वगैरह बना के, और फिर कलर भरना शुरू किया. शांति से 1.5 घंटा डेमोन्स्ट्रेशन चला, पूरा हुआ. बलवीर रात को बोलता है आज तो कमाल हो गया, ये लोग चुप रहे, ये तो मॉडर्न आर्ट के अगेंस्ट तो इतने हैं कि ये लोग मतलब कौन? स्टूडेंट्स. तो वो लोग वहाँ से चिल्लाना, आवाज़ करना, वो सब शुरू करते, फिर बाद में क्वेश्चन आंसर. तो बोले कोई बोले नहीं. तो मैं 2 मिनट सोचा, मैंने कहा यार बलबीर तू तो यार किसी को मुसीबत में डाले ऐसी बात कर रहा, ये अच्छा हुआ तूने बोला नहीं वैसे, मगर बोल देना चाहिए था. फिर मुझे लगा चलो अब ऐसे वो लोग कुछ करते तो मैं भी तो मैं सामने जवाब देता, पर मुझे लगा ये चुप कैसे रहे. तो वो रियलिज्म देखा ना कि नाक नाक हो रहा, होठ होठ हो रहे, हाँ, उसमें फिर वो चुप हो गए. तो ये हुआ होगा वो एक इंसिडेंट. तो एक दिन फिर बड़ी बातचीत हुई, उससे कहा एक काम करो आपको काशी स्टेशन से ट्रेन में बिठाएंगे, तो शाम को हम 80 घाट से बोट में जाएंगे. और उस दिन वो जो शाम है
आस्ते आस्ते अंधेरा होने लगा और कमाल का ब्राइट स्काई बने येलो एंड रेड, और फिर जो पूरा सिलोट था वन अंधेरा था उसमें से छोटे छोटे मंदिर में लाइटें और घंटियों का आवाज़ वगैरह, इट वॉज सच अ मैजिकल। मैं आज तक 3 या 4 बार ही देख पाया हूँ और मुझे लगा कि यार ये बात बन गई अब। और मुझे अभी तक जो सपोर्ट किया है वो पहली एक ही सामने ही सपोर्ट किया है। एक दूसरी जीत ये थी बनारस जाने में कि मुझे क्रिटिकली लगता है कि अभी भी इंडियन लैंडस्केप नहीं है हमारे पास। जो कुछ भी है रविंद्रनाथ का काम है, जिसमें कमाल का एक दिन कलकत्ता में कुछ शांतिनिकेतन में थे, मैं और श्यामल दत्तर, अंधेरा हो गया, ब्लैकआउट होने से खाना खाने निकले, माय गॉड तब पूरा आकाश या पेड़ वगैरह सब कुछ बने रविंद्रनाथ का पेंटिंग लगता था। मगर वो क्वालिटी अभी ऐसा मुझे लगता था, और एक इंडियन लैंडस्केप होना चाहिए। तो वो भी एक मुझे एक थोड़ा कनेक्शन लग रहा था कि शायद मैं कुछ रियलिटी के साथ जोड़ पाऊँ। तो थोड़ी सी जीत ये थी। जब मैं बनारस गया तो 2 व्यक्तियों को दिमाग में रख के गया, एक तो रविंद्रनाथ के पेंटिंग कि वो क्वालिटी होनी चाहिए, और दूसरा मुझे एक मेरा रविंद्रनाथ के दूसरा ऑब्सेशन है सुझा से, उनके काम से। तो वो उस तरह का एक फोर्स होना चाहिए जो उनके काम में एक जो ताकत है, जो ये 2 चीज़ मैं लेके बनारस पहुंचा। मुझे मैं गया हूँ तब मुझे याद है कि हुसैन साहब गए थे, राम कुमार का भी बनारस है, विनोद बिहारी मुखर्जी का भी बनारस। तो एक काम जो है मैंने तब तो मेरे दिमाग में ये दोनों ज़्यादा थे, तो मुझे लगा कि राम कुमार के भी जो है वो स्ट्रक्चरल है। मुझे एक ऐसा भी एक इंटरेस्ट था कि मैं एकदम मिडिल क्लास घर से आया हूँ, तो रिलीजन से मेरा उस समय इतना मतलब नहीं था, मगर चक्रेश्वर महादेव में श्रावण महीना है तो पूरा महीना फेस्टिवल है, तो वो बड़ा एक इंटरेस्टिंग लगता था। मैं अंदर जाके मंदिर में पूजा करने जाऊंगा या दर्शन करने जाऊंगा वो नहीं, तो मुझे मंदिर के आसपास की एक्टिविटी में बहुत इंटरेस्ट आता, वो जो त्यौहार का जो एक एलिमेंट है। और फिर आस्ते आस्ते बड़े होते हुए मुझे बाकी के धर्मों में भी जो रिलीजन का एक एलिमेंट है और सेलिब्रेशन का है उसमें फिर इंटरेस्ट लगने लगा। तो वो मैं बचपन के जो हम मंदिर के ऊपर घूमते थे खेलते थे उसको मैं बनारस से जोड़ना चाहता था, तो मुझे वो एक हिम्मत थी कि मैं कुछ अलग किस्म का कर पाऊँगा, भले वो एकदम कंजर्वेटिव भी काम लगे, हाँ थोड़ा इस तरह का काम लगे कि ये तो मैंने जो बचपन में अनुभव किया वही है। मैंने मुझे वो इतने साल जाने के बाद मुझे 2 चीज़ सीक्रेट लगी कि एक तो सिटी ऑफ लाइट बोलते हैं बनारस को, तो वहाँ मैंने 2 किस्म की लाइट देखी, एक तो गॉड मेड जो आकाश और रिफ्लेक्शन वगैरह, और दूसरी मैन मेड कि जो मंदिरों का सजावट श्रृंगार वगैरह उसकी लाइटिंग, फिर जो मंदिरों का घंटियों का आवाज़ ये वगैरह वो मैन मेड था। तो इट्स वेरी इंटरेस्टिंग दोनों का एक रिदम पैदा करना, वो मेरे लिए एक छोटा सा एक 2 लाइन का एक मैनिफेस्टेशन बन गया। बाकी इसमें कुछ ज़्यादा तो जैसे अनुभव और अनुभव के साथ सीधा काम में, मैं बीच में शब्दों में नहीं पढ़ता क्योंकि वो मेरी उस तरह की ट्रेनिंग भी नहीं है, और शब्दों से मैं ज़्यादा अपने आप को क्लियर नहीं होना चाहता क्योंकि फिर वो एक डेंजर भी है कि फिर आप शब्दों से क्लियर हो तो फिर उसका एक इलस्ट्रेशन बन जाने का चांस है। बल्कि इसमें ये तो आपने बहुत ही इंटरेस्टिंग बात कर दी, और लेकिन इसमें एक बात मैं जोड़ना चाहता हूँ कि किसी राइटर ने कहा ये जो बात आप यानी कि एक पेंटर कह रहा है, और वो राइटर भी यही लैंग्वेज को लेके यही बात कर रहा है वो, कि मैं लिख इसलिए पाता हूँ क्योंकि लिख नहीं पाता। ये जो स्ट्रगल जो है लिखने का, बोले अगर पता है कि लिख लेंगे तो फिर तो वो राइटिंग में भी एक इलस्ट्रेटिव एलिमेंट आ जाता है, जैसा कि वो आप बोल रहे हैं कि जो पेंटिंग में भी आ सकता है। कलकत्ता जाना है वापस, आप बम्बई से
ये जो 10 साल का जो कलकत्ता का जो वक्फा है उसकी क्या जगह है ज़िंदगी में? इसमें ऐसा हुआ कि मैं पहली जॉब मुझे यहाँ से पुपुल जयकर की बात आती है कि उस ज़माने में ऐसा कोई मार्केट तो था नहीं, तो सबको मेरा पूरे जनरेशन ने काफ़ी एक एक जॉब करके ही काम किया है। तो मैंने वीवर सर्विस सेंटर में, उस ज़माने में वीवर सर्विस सेंटर एक इंस्टीट्यूशन था कि काफ़ी वेल नोन आर्टिस्ट उसमें काम किए हैं, और ये पुपुल जयकर का दिमाग था कि मैं टेक्सटाइल डिज़ाइनर को नहीं लूँगी, सिर्फ अच्छे आर्टिस्ट को लूँगी, वो भले जॉब लेके 6 महीना साल भर लगा के टेक्सटाइल सीखे। तो उससे वो मोमेंट की वजह से बहुत कुछ फ़ायदा हुआ, और जो 25-30 आर्टिस्ट होंगे और उन्होंने 25-30 साल में टेक्सटाइल और हैंडीक्राफ्ट को एक इंटरनेशनल लेवल तक ले गए, तो ये बहुत ही बड़ी मूवमेंट है। दूसरा, एग्रीकल्चर के बाद हैंडीक्राफ्ट और हैंडलूम इससे सेकंड सेक्टर जिसमें सबसे ज़्यादा लोग काम करते हैं, बहुत ही कमाल का इम्पोर्टेंट सेक्टर है। तब इसलिए कोई समझ नहीं थी, तब तो जॉब की बात थी, तो जॉब मैंने ऐसे ही ब्लाइंडली अप्लाई किया और लकीली 15 दिन के बाद मुझे लेटर आ गया, ये इंटरव्यू के लिए बुलाया, और पुपुल जयकर ने काम देखा। तो बम्बई में सबको बोलते थे कि बम्बई नहीं देंगे तुमको, और सबको बम्बई चाहिए क्योंकि बम्बई के लोग हुआ करते थे। तो मुझे पूछा कि बम्बई नहीं मिलेगा, मैंने कहा ठीक है, तो सिवस बिट सरप्राइज कि ठीक है क्यों बोला, मैंने कहा मैं मैरिड हूँ और मुझे घर में घर बसाना है, तो घर चाहिए, बम्बई में घर मिलेगा नहीं, और मैं पेंटिंग भी करना चाहता हूँ, तो ऐसी जगह तो बम्बई में मिलना मुश्किल है। तो और मैं जो अभी मेरे शो में 60s के काम जो लोगों को बहुत पसंद आए थे, छोटे छोटे काम थे, तो ऐसा एक छोटा पैकेट लेके ही गया था इंटरव्यू देने, और उसी को देख के पुपुल जयकर ने मुझे सिलेक्ट किया, और 15 दिन के बाद पता लगा मुझे बम्बई ही दिया, क्योंकि उस समय न्यूयॉर्क फेस्टिवल होने वाला था, न्यूयॉर्क फेयर होने वाला था पहली बार, तो पुपुल जयकर को लगा होगा कि इस तरह का काम ही, मैं कुछ पॉलक्ले एंड फोक को मिला के 5th ईयर में कुछ सोचता था कि एक पॉसिबिलिटी है काम की, तो वो काम था, और उनको भी लगा होगा कि काम काम में आ जाएगा, और वही हुआ कि मेरा एक कैलेंडर भी बना और एक बहुत बड़ा म्यूरल किया मैंने, और नाथद्वारा का इमेज यूज़ किया था, और वो जो कांच गुजरात की एम्ब्रॉयडरी में लगा थे वो सब यूज़ किया था, और काफ़ी भाव मिला। तो 1.5 साल हो गया और ख़त्म हो गया न्यूयॉर्क फेयर। अब उस ज़माने में मेरे लिए पहली नौकरी पसंद नहीं, क्योंकि मुझे पेंटिंग करना है, उसके बदले जॉब में हो आप, तो एक लेवल का दिमाग में भी टेंशन। सबसे बड़ी एक फ़ायदा जो हुआ है कि मैंने ज्वाइन किया उसके 1 हफ्ते के बाद भास्कर कुलकर्णी ने ज्वाइन किया। अभी भास्कर कुलकर्णी है, उनके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं, मगर बहुत कमाल की एक पर्सनालिटी थी, और मेरे सामने ही मिसेस गांधी ने उस समय बोला होगा कि बिहार में ड्रॉट था, तो पुपुल जयकर से बात हुई होगी कि कुछ करना चाहिए हमें। पुपुल जयकर ने भास्कर कुलकर्णी को उस जमाने में बिहार भेजा, तब ये मिथिला पेंटिंग पेपर पे नहीं था, सब दीवार पे था, और डब्ल्यू जे आर्चर ने कोई एक एक जगह उनकी बुक में मड वॉल पेंटिंग ऑफ मिथिला ये मेंशन किया होगा, पुपुल जयकर का वो एक कनेक्शन था दिमाग में, तो इनको भेजा। कुलकर्णी ना बड़ा ट्रेसिंग पेपर का रोल लेके गया, और झोंपड़ियों में पूरा ट्रेसिंग पेपर लगा के ट्रेस करता होगा। जब आया वापस तो एवरीबॉडी वॉज वेरी हैप्पी। कुलकर्णी से मेरी दोस्ती थोड़ी शुरू तो हो गई थी, बिकॉज आई वॉज क्वाइट इम्प्रेस विद हिम, मेरे से थोड़े बड़े भी थे, और वारली आर्ट महाराष्ट्र को पता नहीं था, मगर
कुलकर्णी को बिल्कुल पता था, उसके पास 4-5 हजार फोटोग्राफ थे वारली पेंटिंग के। तो और पूरा हिंदुस्तान वो साइकिल पे घुमा था, तो काफी बोहेमियन कैरेक्टर था। तो मुझे लगा कि ये तो कमाल की बने जो ट्रेसिंग को लेके आए। तो डिसाइड हुआ कि इसके दिनों कट के ब्लॉक बनेंगे और प्रिंटिंग में यूज होगा। तो मैंने कुलकर्णी को बोला आई विल हेल्प यू। तो एक दोस्ती भी बड़ी, और मुझे जो है वो सिर्फ डेकोरेटिव काम करना है वो नहीं करना था, और 1.5 साल किया ही नहीं था मैंने, क्योंकि वो सब इंटरेस्टिंग लेआउट्स वगैरह किए थे। तो मैं उसमें लग पड़ा, हमारी एक दोस्ती भी बड़ी। मगर उसमें मेरे से गलती हुई, एक नई नई नौकरी थी तो मैं पॉलिटिक्स समझ नहीं पाया। तो एक बार मैं डिज़ाइन पर डिज़ाइन किया जा रहा था और सबको नंबर देता था, तो जो ऑफिशियली जो ट्रेन डिज़ाइनर थे वो 10 डिज़ाइन करते थे, 10 नंबर देते थे, मेरा कुछ 40-50 चला जाता था। तो उनको प्रॉब्लम होता होगा ऑफिशियली कि एक आर्टिस्ट इतना करता है दूसरा क्या कुछ, और मुझे जरा भाव भी मिल रहा था तो वो भी नीचे लाना था, ये सब थोड़ी पॉलिटिक्स की बात होगी। तो उन्होंने एक बार कहीं से आए और मुझे बोला, मैं थोड़ा सा इरेगुलर हूँ, यहाँ वहाँ चीज़ें फेंक के रखता, वो भर गई थी सब कुछ टेबल वगैरह सब। तो उन्होंने कहा नाउ यू टेक ए लीव, योर वर्क इज़ टू मच करके ये सीन हुआ है कर्टन के पीछे, उन्होंने मेरी डिज़ाइन फाड़ना शुरू किया। तो उन्होंने 2 डिज़ाइन फाड़ी और 3री डिज़ाइन पे मैंने उनका बिल्कुल हाथ पकड़ लिया, ज़ोर से आवाज़ हुआ, और मैंने कहा 3री डिज़ाइन फाड़ी ना तो मैं यहाँ से एक मारता हूँ ना बार फेंक दूँगा। देट वॉज नेचुरल रिएक्शन फॉर मी। अगर इसको लेके इश्यू बनता तो मैं बोलता कि गवर्नमेंट की एनीवे जो कुछ भी हुआ, मगर उन्होंने मुझे प्रेम से दूर फेंकने के लिए, कलकत्ता को काला पानी बोलते थे हमारे ऑफिस में, कोई जाने को नहीं दिया, कोई रहने को नहीं दिया, सब हिम्मत था और मनसाराम सब बाप बाप करके वापस आए थे 2-3 महीने में। तो उन्होंने मुझे वहाँ भेजा। और कलकत्ता जाना आपके लिए फिर एक, और मेरे लिए कलकत्ता जाना, मैं तो वहाँ से छोड़ना ही नहीं चाहता, इसलिए 10 साल में मुझे मिला, आज तक किसी को इतना नहीं मिलता, और मेरे लिए तो इवन छोड़ा तब भी। तो ये एक काफ़ी इंटरेस्टिंग इंसिडेंट था, और अभी कभी सोचता हूँ कि वो जो रिएक्शन भी हुआ था वो भी, उसके बारे में भी मुझे कुछ इतना प्रॉब्लम नहीं है, माने आई पेड ए प्राइस। तो आप ड्रिफ्ट होते होते वेस्ट अहमदाबाद से होते होते थे ईस्ट में आ गए। अब कलकत्ता की भी एक दूसरी बात ये है कि जब मैं बॉम्बे गया, उसके पहले अहमदाबाद में काफ़ी बंगला फिल्म के लिए मैं बहुत ही पागल हुआ करता था, तो उसके बारे में कुछ पता नहीं, तो भी गुजरात में मॉर्निंग शो सर्टन इसमें बंगला फिल्म के हुआ करते थे, तो वो मैं ज़रूर देखता था, और उसमें कुछ पता हो नहीं हो फिल्म का नाम वगैरह कुछ। तो जब बॉम्बे आया तो कुलकर्णी के साथ मैं आनंदम फिल्म सोसाइटी बनी थी नई नई, वो बॉम्बे की पहली फिल्म सोसाइटी थी, तो कुलकर्णी भी मेंबर बन गया, मैं भी बन गया, और फिर काफ़ी फिल्में देखने मिली, और एक कमाल का एक एरिया खुल गया। उसके पहले बीच में एक वो थिएटर का इश्यू है, वो बाद में निकालेंगे, मगर तो मेरा एक थिएटर का इंटरेस्ट होने की वजह से, एक्टिंग में इंटरेस्ट होने की वजह से फिल्में देखने का तो बहुत कमाल का, मैंने इंगमार बर्मन एंड ट्रूफो वगैरह बने न्यूरियलिस्टिक फिल्म, और चाट खाया आप लोगों ने, उसमें बंगला फिल्म की भी एक वैल्यू ज़्यादा दिखाई देने लगी, पथेर पाचाली वगैरह देखा। तो अब उस जमाने में एक रूट ये था जेजे का कि इंडियन पेंटिंग में कि पास करो उसके बाद आप अप्लाई करो बाहर की स्कॉलरशिप के लिए, और आपको कहीं ना कहीं अगर अच्छे हो तो मिल ही जाती है जॉब। तो मुझे वो मेरे टाइम में फ्रेंच स्कॉलरशिप का एक रूल आ गया था कि आपको फ्रेंच आना चाहिए, पहले के ज़माने में नहीं था, पहले के ज़माने में पेरिस जाके सिखाते थे, अब ये यहाँ प्रॉब्लम था। तो मैं अप्लाई नहीं कर पाया, और
ट्रांसफ़र हो गई कलकत्ता, तो कलकत्ता जाके मैं फ्रेंच क्लास ज्वाइन तो किया, मगर कुछ इंटरेस्ट नहीं था, समझ में भी नहीं आता, मज़ा भी नहीं आता था। एक बार खुलकर नहीं आया तो मैं और वो उड़ीसा हम घूमने गए, उसमें क्लास भी, तो मैं वापस आके सोचने लगा कि जे में जब था तब मेरे दिमाग में सिर्फ दो जगह थी कि पेरिस जाना या कलकत्ता, क्योंकि वो फिल्मों की वजह से भी एक यहाँ। तो मैंने उड़ीसा से वापस आके सोचा कि यार तुम्हें कलकत्ता तो मिल गया है, यू आर इन कलकत्ता, अब क्या ज़रूरत है पेरिस जाने का, यहाँ ही जो है रह लेते हैं अच्छी तरह। एंड आई हैव डिसाइडेड, और मैंने क्लास बंद कर दिया, एंड आई वाज वेरी क्लियर के। लेकिन थिएटर में आपका जो इंटरेस्ट जो था वो तो मतलब शुरू से था, और आप दो थिएटर कर भी चुके थे जहाँ तक। थिएटर का ये है कि जब जे तो वो साइडलाइन कैसे हो गया, वो अलग से अलग कैसे हो? थिएटर वाला इशू वहाँ आता है कि जब मैं जे में था तो बॉम्बे में उस जब मैं इंटर कॉलेज कॉम्पिटिशन बहुत ही पॉपुलर हुआ करती थी, तो ये जो प्रोफेशनल थिएटर वाले हैं बाहर के वो वहाँ एडमिशन लेते थे, दो चार प्रोफेशनल एक्टर और फिर वहाँ के दो चार स्टूडेंट। तो ये जो फेमस नाम है तारक मेहता, उन्होंने वहाँ एडमिशन लिया और ही वॉज अ डायरेक्टर। ये वही तारक मेहता है जो सेम तारक मेहता, तो उन्होंने दो चार स्टूडेंट को बोला तो मैं भी जाके खड़ा रह गया, तो एक आध छोटा सा रोल दे दिया। दूसरे साल फिर से आए और दूसरे साल कुछ थोड़ा सा अच्छा रोल दिया, कुछ अच्छी तरह से कर लिया, तो उन्होंने मुझे फिर उनका जो प्रोफेशनल थिएटर चल रहा था उसमें मुझे इनवाइट करके काम दिया। तो मैं स्टेज वहाँ पढ़ता भी था और संडे संडे एक्टिंग भी करता था, विच इज़ अ प्रोफेशनल एक्टिंग, और थोड़ा बहुत कुछ पैसा मिल जाता था, इंटरेस्ट कुछ वे। ये करते करते फिल्म में और थिएटर में एक्टिंग का एक एरिया जो मुझे अभी ऐसा लगता है कि मैं बनारस लैंडस्केप में थिएटर नहीं करता और स्टेज डिज़ाइन नहीं करता तो शायद नहीं कर पाता। अभी हेड सीरीज भी है, मैं अगर एक्टिंग नहीं करता तो मैं वो नहीं समझ पाता कि एक हेड में भी क्या क्या चीज़ें हैं। तो ये दो चीज़ों ने, और फिर एक ज़माने में एक ऐसी सिचुएशन आई कि मैंने छोड़ भी दिया, क्योंकि मुझे लगा कि जो थिएटर छोड़ा है उसकी भी एक इंटरेस्टिंग ये है कि मैं जे का एजुकेशन ख़त्म करके अहमदाबाद गया, और अहमदाबाद में एक दिन मैं कहीं अहमदाबाद से वापस आया होगा तो तारक मेहता को मैं कुछ थिएटिकल वॉइस से पूछा कुछ, तो उन्होंने कहा, उस ज़माने में अब तो गला रहा नहीं भाई, उस ज़माने में मेरा अच्छा आवाज़ था, तो उन्होंने कहा क्यों जसवंत ठाकर को मिल के आया है अहमदाबाद से, तो मैंने कहा वो कौन है, तो उन्होंने गाली दी और बोला थिएटर करना है ना तो कभी बोलना नहीं किसी के सामने करके, जसवंत ठाकर के बारे में बहुत कुछ बोला। तो एक ज़माने में जो हिंदुस्तान में बहुत ही इम्पोर्टेंट एक मूवमेंट चली थी इप्टा करके, उसका बहुत बड़ा योगदान है और बंगाल में बहुत बिगवे, तो दीना गांधी जो दीना पाठक जो बाद में हुई, जसवंत ठाकर वगैरह गुजरात का सेक्शन चलाते थे, तो उनसे तो मैंने सुना। जे पूरा हो गया मैं अहमदाबाद चला गया, मैं सोचा पेंटिंग करेंगे सिर्फ, तो एक दिन किसी ने बताया कि नई ड्रामा कॉलेज खुली है और उसमें 7 ही स्टूडेंट है और उनको रविंद्रनाथ का एक प्ले करना था जिसमें कुछ 30 एक्टरों की कास्ट थी, तो उन्होंने बाहर से दोस्तों को बोला, जो फ्रेंड ने मुझे हेल्प की थी पेंटिंग में पढ़ाने में वो एक्टर थे, तो मुझे बोला चल तू, तो हम पहुंच गए और उस हिसाब से जसवंत ठाकर से तो हमने 2 साल के लिए मुख्यधारा किया और मैंने सेट डिज़ाइन भी की उसकी, एंड दैट वाज अनदर लर्निंग एरिया। मैंने वो मूवमेंट पूरे हिंदुस्तान में इतने कमाल की चली थी और
उस समय माहौल भी ऐसा था कि जब रिहर्सल करते थे, सपोज शहर में पृथ्वीराज कपूर आए हैं तो उनको मिलने आएंगे, और मिलना तो फिर उनका लैंग्वेज ये हुआ करते रिहर्सल में मिलेंगे। तो मुझे याद है कि मैंने एक बार पृथ्वीराज कपूर के सामने और एक बार बजार सानी के सामने हम लोगों ने रिहर्सल किया। तो इस तरह के अनुभव, और फिर वो लोग भी तो इतने सादगी वाले, और फिर उनके एक स्टानिस्लावस की रशियन डायरेक्टर था, वो पूरी स्कूल के इन्फ्लुएंस में पूरा रियलिज्म। बाद में तो मैंने जाके कल्लोल वगैरह देखा उत्पल दत्त का, तो वो म्यूटिनी बताते हैं 85 की, तो आप सामने फर्स्ट रो में बैठे हो डर के उठ जाओगे। मैंने इस तरह का बॉम्बिंग हो रहा, और बॉम्बिंग पूरा स्टेज पे हो रहा और लाइटिंग से सिर्फ। तो बाद में तो उत्पल दत्त के का काम देखा है, या तापस सेन करके हिंदुस्तान में एक बहुत बड़ा जीनियस पैदा हुआ लाइटिंग में उस जमाने का। तो ये सब फिर टीनेट तलवार वगैरह प्लेस देखे, मगर ये पूरी एक स्कूल थी वाले इप्टा की, और इप्टा के संस्कार मुझे लगता अभी भी मेरे में है कहीं, मुझे वो बहुत। तो एक बाजू से इप्टा, एक बाजू से हैंडीक्राफ्ट हैंडलूम, तो ये सब चीज़ों से अभी समझ में आता है काफी के कितना बड़ा सीखने मिला होगा। शंभु मित्रा से भी उसी समय मुलाकात हुई, सब लोग उसी दौरान एक ही साथ। तो थोड़ा सा बाहर निकल गर्मी वगैरह उनका था, बैरिकेड और वगैरह उत्पल दत्त का और कल्लोल वगैरह। थोड़ा सा बाहर आते हैं। अब मनु भाई, अब जब एक तरफ माधवी जी हैं, एक तरफ मनीषा हैं, तीन पेंटर्स अलग अलग तरीके से, कैसे देखते हैं आप अपने आप को? आप मतलब बिटवीन आर्टिस्ट लाइक मनीषा, हु इज़ अ वेरी कंटेम्प्रेरी, माधवी जी, उनकी एक अपनी बिल्कुल विशिष्ट और ज़बरदस्त आइडेंटिटी और प्रेजेंस, उसके बीच में मतलब, क्योंकि ये आपस में एक संबंध भी है, मतलब मैं सिर्फ हस्बैंड वाइफ एंड डॉटर के रिलेशन की बात नहीं कर रहा हूँ, तीन आर्टिस्ट के भी, थ्री इंडिविजुअल्स के, इसको आप कैसे देख रहे हैं? आई मीन किस टाइप का एक्सचेंज आप? नहीं हो रह रहे हैं? नहीं नहीं, हाँ तो बिना देख नहीं वो तो ठीक ही है, लेकिन इस रिलेशन का मतलब क्या है? देखिए, मैं तीन आर्टिस्ट जब एक साथ एक छत के नीचे हैं, वो डायलॉग, वो एक्सचेंज, वो इन्फ्लुएंसेस, वो इंटरफेरेंसेस, क्या है वो? ये मैं चाहता हूँ, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं जिनको पता नहीं है ये, मैं अपने तरफ से तो बात को समझता हूँ। या तो लड़ाई होती या एक्सेप्टेंस होता या ओवरपावरिंग एक्शन होता उनकी वजह से, तरफ से या मेरी तरफ, उस तरह का एक जो घरेलू ढंग से बात चलती। तो बैठ के हम कुछ चर्चा करने बैठ गए, वो सीरियसनेस तो नहीं है एक दूसरे के काम को लेके। हाँ बिल्कुल, सब कुछ बात है, मगर वो बातचीत नहीं है। वो तेरा ब्लू कलर जरा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं हो गया, उस तरह का माने वो बोल के निकल गए। हाँ तो, माने सवाल जो तुम जो इशारा कर रहे हो ना, कि एक तो इसको लेके कुछ ऐसा हायरार्की नहीं है, तो प्रॉब्लम नहीं है। सबसे पहला, मैं कुछ घर में सीनियर आर्टिस्ट नहीं हूँ। तो ना ना उसके काफ़ी मैंने तो सोचा हुआ एरिया है। तो दूसरा, ये जो कुछ ऐसा कॉम्पिटिशन तो है नहीं, क्योंकि एक दूसरे से जुड़े हुए हैं सब। जो माधवी को मैंने शुरू में सिखाया है, तो फिर यहाँ एक जो हमारा ये जिसको मैंने नाम दिया है अभिमान कॉम्प्लेक्स है फिल्म वाला, हाँ, कि दोनों के बीच में कंपटीशन ये वो तो वो इशू भी नहीं है, तो वो ज़रूरी नहीं है, और मैं मानता भी नहीं कि ये सब इश्यूज होते हैं। दूसरा, जे में पढ़ते थे तब बहुत सोचते थे, मैं और मेरा एक फ्रेंड घोल के करके, कि यार पेरिस लंदन स्कॉलरशिप, हाँ,
वगैरह तो इसकी भी फैंटेसी बने एकदम, माने जो हाथ में आएगी ही नहीं ऐसी बातें सोचते थे। और जब मनीषा को मिला तो मुझे याद है कि मैं ऐसा एक्साइटेड हुआ था ना, आई सेड आई वेटेड वन जनरेशन फॉर दिस थिंग। तो ऑल द टाइम एक लेवल का घर में कंट्रीब्यूशन ही हुआ है। नहीं वो तो घर में तो खैर कुछ फायदे ही हुए हैं, और जब फायदा होता है तो सिर्फ गुड एडवाइस करके नहीं होता है, वो धार से क्रिटिसिज्म से भी होता है फायदा ना कि और फिर हमारे घर में सबको फ्रीडम है बोलने का एक लेवल का कि मनीषा मेरे काम पे बोल सकती है। हाँ नहीं खैर वो तो या मैं कभी काम तो ये बहुत ही घरेलू वीर से हैंडल होता है। मनु अब इतने साल हो गए, 75 में आप दिल्ली आ गए थे, दिल्ली में बदलते हुए आर्ट सीन की बात कर रहा हूँ मैं, इसके बारे में आप कुछ अपनी बात रखिए, क्या बदलाव आपको दिख रहा है? इतना लंबा वक्फा, पूरा ऑलमोस्ट 45 ईयर्स ऑफ योर लाइफ इन दिल्ली, मुख्यतः क्या चीज़ें आपको बदलती हुई लग रही हैं? कलकत्ता का आर्ट सीन है ना, वो बात करनी चाहिए क्योंकि हाँ क्योंकि मैं क्योंकि बम्बई का भी आर्ट सीन आप देख रहे हैं, कलकत्ता से होते हुए आप दिल्ली आ रहे हैं, तो इट्स एक रिट्रोस्पेक्टिवली आप तक तो हम ऐसे कोई नहीं बट थे, हाँ कोशिश कर रहे थे। आरा साहब थे आर्टिस्टिक सेंटर में, इस पे भी मैं बात करना चाहता हूँ, जाते थे और मैं और माधवी फोर्ट एरिया में ही रहते थे, तो गैलरियाँ पैसे होते नहीं था तो एंटरटेनमेंट वही था गैलरी में जाने का, और शायद इसी में माधवी को एक पेंटिंग के नज़दीक आने का मौका मिला होगा। और एक ज़माने में आरा साहब से माधवी की अच्छी दोस्ती थी, माने वो आरा साहब मैंने बच्ची को कैसे बड़ा करना, ये करना वो करना, मैंने इस तरह की बातें किया करते थे। तो उस समय का सीन में ज़्यादा इतनी नहीं थी, और 2.5-3 साल में तो ट्रांसफ़र हो गई। कलकत्ता जाके मुझे सबसे बड़ा फ़ायदा ये हुआ कि मुझे श्यामल दत्त जैसी पहचान थी, बॉम्बे में देखा था उनको तो, और वो शो देख के सोसाइटी ऑफ कंटेम्प्रेरी आर्टिस्ट कलकत्ता मैं एकदम स्पेलबाउंड हो गया था। कमाल के ड्राइंग्स, वाटर कलर, एचिंग, मैंने वो सब बॉम्बे में तो दिखाई नहीं देता था कि इस तरह का काम और इतनी वैरायटी। तो जब मैं कलकत्ता पहुंचा तो पहले दिन मेरे से आगे जयराम पटेल की ट्रांसफ़र हो गई थी और अर्पिता सिंह की। अर्पिता को मैं पहली बार मिला कलकत्ता में, जयराम भाई को तो जानता था, तो इस तरह से हमारी तीनों की ट्रांसफ़र एक साथ हुई थी। तो इसमें ये दोनों को तो कल जयराम भाई को मुझे पता नहीं कि कलकत्ता का कितना इंटरेस्ट था, पर जयराम भाई को एक दिन मैं इतना स्ट्रांग आदमी एक दिन घबराए हुए देखा कि फोटोग्राफ के पीछे अपना टेलीफोन नंबर और सब लिख रहे थे। तो कलकत्ता लगता भी ऐसा ह्यूज ना, तो वो कन्फ्यूजन में थे थोड़े। मैं अकेला कुछ ये दोनों के एटीट्यूड से, मेरा अर्पिता बंगाली होते हुए उसको पता था कुछ इसके बारे में तो उनको ये इंटरेस्ट नहीं, जयराम भाई को अपने हिसाब से इंटरेस्ट नहीं, मुझे बिल्कुल कलकत्ता से क्योंकि मेरा फिल्मों वाला कनेक्शन। और तो पहले दिन सर्वेरी राय चौधरी ऑफिस आए, जयराम भाई को जानते थे, तो हमने बोला भाई घर चाहिए, तो उन्होंने कहा बालीगंज में तुम लोग आओ संडे। तो मैं गया तो पहले ही दिन देशप्रिय पार्क की फुटपाथ पे श्यामल दत्त ने मिल गया, सर्वरी ने पहचान करे तो उन्होंने कहा ये हमारा अड्डा है तुम आया करो इधर संडे। और मैं हमेशा लिंक ढूंढता था कि कैसे कलकत्ता से एक बात बने, तो श्यामल दत्त से पहचान श्रुति थी, मैं कहीं हावड़ा में दूर रहता था, कोई एक गुजरात स्पीकिंग बंगाली फैमिली में, तो मैं वहां से आता था संडे संडे वो अड्डा ज्वाइन करने, और मैं तब से मेंबर बन गया एंड तक।
और श्यामल दत्तर एक के साथ दोस्ती बढ़ी, उसमें मैंने कहा कि मुझे ग्राफिक सीखना है, तो मैं सोसाइटी ज्वाइन किया और वहाँ कुछ उनको मेहनत करते हुए देखा या कैसे, मुझे 6 महीने में उन लोगों ने इनवाइट किया एंड आई बिकम ए मेंबर। तो मैं आज तक मेरे ख्याल से 45 साल के 48 साल हुए मैं अभी भी मेंबर हूँ। कलकत्ता से ही मुझे लगता है कि मैं जो कुछ भी बन सका हूँ वो उसमें मेरे लिए कलकत्ता ही बहुत इम्पोर्टेंट है, पूरा बंगाली कल्चर वगैरह। क्या आई वॉज स्पेल बाउंड विथ, मैंने मैं विद इन अ वीक आई बिकम ए कलकत्ता। तो उससे जो जो चीज़ें, और अगेन मैं इतने साल रहते हुए भी मैं लेफ्टिस्ट नहीं बना, तो वो मुझे बाद में कहा, मगर अगेन फिर से वही रायपुर चकला, वही टेंपल के आसपास सावन महीना, तो वहाँ फिर पूजा, और तो एक लेवल का वो बचपन से ही कनेक्ट हुआ। मुझे नहीं लगता कि मैं कुछ थिंकर टाइप नहीं हूँ, तो ऐसा सोचते सोचते कहीं प्रोग्रेस किया या बढ़ा, नहीं है, तो बिल्कुल स्पॉन्टेनियस ये सब चीज़ें हुई। तो अगेन वो वाला अहमदाबाद वाला ही एटमोसफियर, अहमदाबाद भी गुजरात बिल्कुल ऐसा है कि इतने ज़्यादा टेम्पल है और इतने ज़्यादा, तो ये चीज़ बिल्कुल कनेक्ट हो गई होगी। तो जो कुछ भी शायद कलकत्ता की ये एटमोसफियर, दुर्गा पूजा वगैरह वगैरह से मैं बनारस पहुँचा हूँ, तो मेरी वो लिंक मैं सोचने बैठूँ तो बिल्कुल क्लियर है, पर सोच सोच के नहीं किया है ना किसी। ये बात किसको बोलने जाओगे कि हाँ ये बनारस जाऊँ कि नहीं जाऊँ, हाँ इस तरह का कलकत्ता जाना है तो क्या करूँ, सब कुछ ऐसे रास्ते में आया है और इसको एक लेवल का एक्सेप्ट करके। दिल्ली में जब आप पहुँचे तो थोड़ा सा दिल्ली के बारे में ज़रूर आप, क्योंकि कलकत्ता से आने के बाद दिल्ली आना और यहाँ पे फिर दिल्ली का एक अपना अलग संसार, आर्ट सीन जो है, कुछ अगर इफ यू वांट टू कलकत्ता शेयर समथिंग स्पेशली। रहते हुए भी मुझे एक तो एक इंटरेस्ट है कि जहाँ, पहली बात तो मुझे सिर्फ मेरे काम में इंटरेस्ट है वो नहीं है, मुझे मेरे दोस्तों के, मेरे आसपास के लोगों के काम में भी इंटरेस्ट है, और ये करते करते फिर मैं कलकत्ता में इतना काम में इंटरेस्टेड हो गया, शांति निकेतन वगैरह बहुत मज़ा आने लगा क्योंकि टैगोर के काम में इंटरेस्ट था। द सेम वे बड़ौदा में कुछ हो रहा था जिसका मुझे पता था, और अगेन एक दिन ऐसा हुआ कि कलकत्ता में शुरू शुरू में ही थे तो एक गैलरी वाला, आर्ट्स एंड प्रिंट वाला मिस्टर बोस करके, उन्होंने घर नॉक किया और बोला भाई यहाँ एक गुजराती पेंटर आया हुआ है, 2 दिन से स्ट्राइक थी तो फंस गया, आधा दिन सेशन, एक दिन फंस गया, फिर गैलरी में सोना पड़ा, गैलरी में बड़े बड़े चूहे थे तो सो नहीं पाया, अब वो दुखी है, हमारी गैलरी में बुलाया था। तो उन्होंने पूछा कि इधर और कौन कौन आर्टिस्ट है, तो मैंने कहा एक गुजराती आर्टिस्ट अभी अभी आया हुआ है। तो उन्होंने मेरा नाम दिया एंड देट वॉज भूपेन खक्कर, वो लेके मेरे घर आए और हमारे साथ 3-4-5 दिन रहे, एंड देट वॉज द बिगिनिंग ऑफ फ्रेंडशिप विथ भूपेन। एट द सेम टाइम कुछ एक आध 1.5-2 साल के बाद विवान से पहचान हुई। अब विवान के बारे में इतना जो सुना था तो ऐसा लगता कोई 6 फीट या मूंछों वाला आदमी होगा, उसके बदले विवान, दिल्ली में पहचान हुई। तो माचू पिचू वाला शो था तो मैंने कहा विवान ये शो ले आओ कलकत्ता, तो वो रियली उसने कहा कि मुझे लाना है, वो लाया, मैं और प्रणव रंजन रे उसको लेने गए और उसको कहीं पेइंग गेस्ट करके रहने का बंदोबस्त कर दिया था। मेरे पास कलकत्ता में उस ज़माने में पूरा टेरेस 5 बेडरूम वाला, मगर पूजा का घर एक छोटा सा कमरा, छोटा सा किचन और बाथरूम था। विमान को मैं उठा के घर ले आया, ने खाना वाना खाया, शाम को कहीं लेने गए, काली पूजा थी। विमान दूसरे दिन भी सुबह में आया और मुझे बोला मैं यहाँ रह सकता हूँ? मैंने कहा यहाँ तो तू ये हालत है, ऊपर तिरपाल है, उसके नीचे मैं एक कैंप कोट दूंगा, तुम वहाँ रह सकते हो। और विमान ने हाँ करी
और विवान फिर पूरा शो तक वहाँ रहा. फिर हम मैं मनीषा छोटी थी और माधवी शांति निकेतन गए. विनोद बिहारी मुखर्जी के घर गए थे, राम किंकर के घर गए. तो विवान से भी एक पहचान हो गई थी. तो जब दिल्ली आया तो वो एक कनेक्शन फिर से बन गया. तो एक लेवल का बंगाल का एक एक्सपोजर और फिर एक लेवल की जो मॉडर्न मूवमेंट यहाँ जो चल रही थी. तो मैं विवान वगैरह के साथ और फिर एक कसोली वाला जो एक दूसरा एक इंस्टीट्यूशन है एक लेवल पे, तो वहाँ की एक दोस्ती मूवमेंट वगैरह. तो इस तरह का फिर शुरुआत यहाँ मैंने कसोली वाली बात से हुई. दोस्तों अभी शुरुआत में मनु भाई कह रहे थे कि एक घंटे बाद क्या करेंगे. आपको पता है सवा घंटे से ज़्यादा हो गया. तो ये जो स्पॉन्टिनिटी की जो आप बात कर रहे थे कि हाँ. शुरुआत में जब सोच रहे थे कि प्लानिंग कैसे होगी, बातचीत कैसे होगी, तो आप थोड़े से परेशान थे कि कैसे होगा. जब स्पॉन्टिनिटी में आते हैं तो दैट्स व्हाट द लाइफ इज, दैट्स व्हाट यू शेयर्ड ऑल दोज एक्सपीरियंसेस. नाउ आई वुड लाइक टू इन्वाइट फ्रेंड्स, इफ एनी वन ऑफ यू इज कीन ऑन हैविंग एनी काइंड ऑफ क्वेश्चन, डायलॉग, कन्वर्सेशन, कमेंट, सो यू आर मोस्ट वेलकम. Hello, I am Jyoti Katpalia and thank you so much for a wonderful talk. Just one question. Aapka ye jo move towards Banaras and spirituality, you said that initially you were not very spiritual, maybe religious, but what kind of a personal transformation or change did you witness as you were painting Banaras, if at all you saw any change in yourself? कि आप काफ़ी रिलीजियोसिटी में आप कह रहे थे, एज मिडिल क्लास आप बिलीव नहीं करते थे ज़्यादा, आप यू आर नॉट अ वेरी रिलीजियस पर्सन, पर जब लेटर ऑन इन योर लाइफ यू हैड अ स्पिरिचुअल टर्न टुवर्ड्स स्पिरिचुअलिटी, टुवर्ड्स रिलीजियोसिटी, तो वाज इट ट्रू एंड व्हाट वाज, हाउ डिड यू टर्न टुवर्ड्स? मुझे लगता है वो भी अगेन ऐसा कुछ प्लान किए बगैर एक स्पॉन्टेनिटी में ही डेवलप हुआ है. और खास करके जो मैं वहाँ प्रेजेंस ऑफ दुर्गा पूजा है, तो एक लेवल का मेन अट्रैक्शन तो फिल्मों की वजह से जो इन्फ्लुएंस थी बंगाली वीमेन की, एंड वो तो एक बहुत ही बड़ा इंटरेस्ट था. और फिर फिल्मों में भी देखो, और कलकत्ता जाने से तो रास्ते भी देखो, ऑलमोस्ट सेम काइंड ऑफ ए वेरी पावरफुल फेस एंड कमाल की आईज वगैरह, तो वो अट्रैक्शन था एक बाजू से. और साथ साथ उनका डायरेक्ट बंगाली वुमेन का डायरेक्ट रिलेशनशिप विद दुर्गा की इमेज, दुर्गा का कैरेक्टर वगैरह, तो वो बहुत ही पावरफुल है वहाँ. मैंने आप वन कैन फील वो प्रेजेंस. तो उससे वो आस्ते आस्ते फिर एक लेवल की स्पिरिचुअलिटी की बातें, या फिर जैसा मैंने कहा कि मैं लेफ्टिस्ट नहीं हुआ, मगर कलकत्ता में एक दूसरा वर्ल्ड बिल्कुल ये चल रहा, तो उससे भी एक इन्फ्लुएंस होते गई. और फिर ये बातें बिल्कुल, और ये जो एक लेवल की ऑर्गेनिक लाइफ जो है वो कलकत्ता में मुझे सबसे ज़्यादा, मैंने द काइंड ऑफ ए ह्यूमन स्ट्रगल, हाँ, और जिस तरह से वहाँ का एक ह्यूमन अप्रोच है फिल्म में, या रविंद्रनाथ में भी, या पीपल लाइक शक्ति चटर्जी जैसे पोएट दोस्त थे, तो उनका काम वगैरह में, तो मुझे बंगाल में इतना ज़्यादा मिला है कि मुझे कोई, मैं बाहर का हूँ ऐसा तो लगता ही नहीं था. मैंने उन लोगों ने मुझे इतना एक्सेप्ट किया हुआ था, मैंने आई वॉज टोटली वन ऑफ देम. तो वो उससे जो एक फ़ायदा हुआ, एक, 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 एक जो कल्चर को, और फिर आउटसाइडर होने से और इनसाइडर बन गया, तो दोनों के तो एक चीज़ समझने में काफ़ी एक फ़ायदा हुआ. और सब चीज़ मैंने इंटेलेक्चुअली क्लियर नहीं करी है, हाँ, क्योंकि वो एक इस तरह की ट्रेनिंग नहीं है. तो जो कुछ भी है, एक स्पॉन्टेनियस रिएक्शन जो हुए हैं उसको मैंने जरूर मार्क किए हुए हैं. कि एक स्पॉन्टेनियस में तो फिर आप
सिर्फ अच्छी बात नहीं, कुछ गलत बात करोगे तो भी समझ पाओगे ना। तो उस तरह की स्पॉन्टेनिटी में फिर आस्ते आस्ते ये चीज, और एक लेवल का विमेन के बारे में मुझे बहुत ही एक इंटरेस्ट है कि मुझे जब छोटा था तो अहमदाबाद में हाथलारी राजस्थान के कपल माल लेके चलते थे, तो एक बाजू वाइफ हुआ करते, एक बाजू हस्बैंड, तो वो मेरे लिए बड़ा सिंबल था कि साथ में रहना है तो ऐसे रहना चाहिए, जो मैंने कॉपी करने की कोशिश की और सक्सेसफुल हुआ। तो ये एक दिमाग में ज़रूर था कि तो उसमें फिर विमेन के बारे में जो इंटरेस्ट है, और फिर मैं एक बाजू से मुझे बाहर की स्कॉलरशिप नहीं मिली, तो साथ साथ मुझे ये बहुत बड़ी स्कॉलरशिप मिली है जॉब की वजह से, तो मुझे विलेज का जो एक्सपोजर मिला है वो एक बहुत बड़ी माने देन है ऐसा मुझे लगता है। वो स्कॉलरशिप मिलने से नहीं होता, और ख़ास करके मेरा एक्सपोजर वीमेन के बारे में है, खास करके रूरल वुमेन के बारे में, वो तो इतना कमाल के एक्सपीरियंसेस है कि वो एक पॉपुलर फिल्म जो है मदर इंडिया, वो बिल्कुल सिंबल है इंडिया का औरतों के बारे में, वो बिल्कुल सब औरतें ऐसी होती है, और ख़ास करके फिर मुझे गंगा देवी और सीता देवी जैसे लोगों के साथ काम करने मिला, और जिस तरह की उनकी लाइफ थी, और जो मैं पहले भी बोल चुका हूँ कि गंगा देवी को बच्चा नहीं होने से उनके हस्बैंड ने दूसरी शादी कर ली, तो 40 साल के हस्बैंड को 14 साल की 15 साल की लड़की के साथ शादी, तो वो तो कहाँ ना करेगा। और गंगा देवी ने बहुत समझाने की कोशिश की, माना नहीं, शादी हो गई। फिर उन्होंने सोचा कि चलो एक ज़माने में दो दो शादियाँ करते ही थे, हम चला लेंगे, मगर वो नई औरत ने तो आके उसको निकाल दिया। तो वहाँ तीन झोंपड़े होते हैं आमने सामने, एक बेडरूम सोने का, एक खाना पीने का, एक बैठने का, तो वो बाहर पड़ी रहती थी। और उस जमाने में गंगा देवी का गांव थोड़ा और रास्ते पे, रशीदपुर करके, और ये पेंटिंग का जो मूवमेंट हुआ है वो रशीदपुर और रांटी करके और राजनगर तीन जगह ही हुआ। तो कोई एक महाशिव सुंदरी देवी करके जितवारपुर की औरत थी, वो उनके गांव की थी, उनके थ्रू जाना कि भाई पेंटिंग, तो पेपर पे पेंटिंग करने की ये मूवमेंट बिल्कुल पुपुल जयकर और कुलकर्णी ने की, और वो मड वॉल पेंटिंग से भी कहीं गुना ज़्यादा काम अच्छा पेपर पे हुआ, इसमें कॉम्प्रोमाइज़ कुछ नहीं है। तो गंगा देवी ने काम करना शुरू किया, और शी वॉज सो गुड कि कोई एक फ्रेंच डॉक्यूमेंट्री बनी थी, उसमें पुपुल जयकर ने ये देखा और कुलकर्णी को भगाया, पूरा एक 10 फीट का पेपर दिया जो उन्होंने एक साल में पूरा किया। और वो कायस थी, तो वहाँ कास्ट वाइज स्टाइल है, तो कायस कम्युनिटी का स्टाइल है, पूरा लाइन से करते हैं, तो वो पेंटिंग करने में उनको एक साल लगता था। सेम साइज का पेंटिंग सीता देवी ब्राह्मण थी, तो उनकी स्टाइल अलग थी, तो वो एक महीने में कर पाती। तो दिस इज इंटरेस्टिंग। तो उनको फिर नेशनल अवार्ड मिला वगैरह। अब कहानी ये है कि उसने शादी तो करी, और अवार्ड मिलने से एक कुआं देते हैं ट्यूबवेल वाला, जो जो जिसको मास्टर क्राफ्टमैन का अवार्ड मिलता है, हस्बैंड सामने रहता है, तो उनके बारे में मुझे पता था। मगर एक दिन मैं और गंगा देवी साइकिल रिक्शा में रशीदपुर जा रहे थे, तो बीच बीच में वो अपनी कहानी बता रही थी, तो अपना हस्बैंड का चेहरा बोले 16 साल से हमने देखा नहीं है, ये सोफा है उतना ही दूर डिस्टेंस है, एक ही कुएं में पानी भर रही है, वो आएगा तो थोड़ा सा गले से आवाज़ करेगा, वो अपना घूमता खींच, बोले हमने उनके पैर देखे हैं, मुंह नहीं देखा आज तक। और उसी औरत बाद में क्या माने कमाल का काम, माने फोक में इस लेवल का काम। तो जनरली सीता देवी वगैरह तो वीडियोज थी, तो एक ही धोती पहनते हैं, वो ब्लाउज और पेटीकोट नहीं पहनते, और ये
बिल्कुल ब्लाउज पेटीकोट या वॉच मैंने बटन दबाया तो छाता खुल जाए और लंदन न्यूयॉर्क पेरिस वैसे तो सीता देवी भी घूमी और वही हस्बैंड हाँ इस तरह का। तो ये बातें सुनते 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 मैं जा रहा हूँ, फिर उनके बच्चे हुए तो एक हुआ, दूसरा हुआ तो किसी के थ्रू कहलवाया अभी बंद कर ये नहीं तो गुंडे हो जाएंगे। हाँ फिर वो बच्चों को पढ़ाती थी, संबंध नहीं है। जब हम पहुँचे तो वो तीनों जगह में से एक उसकी है। तो एक औरत सिर्फ धोती पहनी हुई खाना पका रही थी, उसके हाथ में एक टम्बलर दे दो ना तो बेचारी भांगने वाली लगेगी। अब गंगा देवी मुझे बोल रहे पारेख जी वो है ये जो नई शादी करके लाए थे। हाँ तो सोचो मैंने पीपल लाइक गंगा देवी का ये सीता देवी इतने बच्चे मगर फिर इस लेवल का काम करना, जस्ट सिंपल धोती लपेटी हुई औरत है। मगर तो मैं तो बोलता हूँ कि हम आर्ट लाइन में बात करेंगे हमें पता नहीं, बोलेंगे मैं अगर पूछूं कि सबसे लंबी लाइन किसने खींची है तो जनरली हम बोलेंगे हुसैन साहब या सुजान याद भाई, मैं बोलूँगा गंगा देवी और सीता देवी ने खींची है। तो इमेजिन देयर स्टेमिना, इमेजिन देयर लाइफ, माने उस कंडीशन में भी इस तरह का पावर रखना। तो ये इस तरह से जो काफ़ी चीज़ें मुझे याद है कि उस ज़माने में नई जगह मिलती थी तो पुपल जगह मुझे सर्वे करने भेजती थी। तो मैं एक बार अमेठी में भेजा तो एक हरिजन बस्ती में गए तो दुबली पतली सी एक आप समझो स्मिता पाटिल गोद में बच्चा है साइड में, और उसने जो मेरे साथ जो दो ऑफिसर थे उनको झाड़ना शुरू किया कि आप लोग तो जब इलेक्शन होता है तभी आते हो, ये कर वो कर करके उसका हस्बैंड बेचारा बीड़ी पीता हुआ गमछा लपेटा हुआ वो उसको शर्म आ रही तो उसने उसको डांटा। तो वो बोलते तुम चुप रहो तुम्हारे में तो हिम्मत नहीं है बोलने की। हाँ और उसने एक सेंटेंस बोला कि आजकल पता है अपना धन अपने आप को कमाना पड़ता है। हाँ मैंने 15 मिनट के बाद वहाँ के ऑफिसर को पूछा धान का भाव क्या है किलो का, बोला 8 रुपया। डेली वेजेस का भाव क्या है, उसने कहा 8 रुपया। इमेजिन द वे इकोनॉमी की उसने बात करी कि खुद काम ना करो तो खुद का शाम तक खाना नहीं मिलेगा। तो इस तरह की जो एक एक कमाल की डायमेंशन और ऐसे कई इंटरेस्टिंग इंसिडेंट हुए कि जो स्पेशली रूरल बेल्ट पे तो इस तरह का जो कमाल का, और एग्रीकल्चर में तो दे आर ऑल्सो वन मैन पावर ना तो अपनापन चलता है वन। मित्रों मेरे ख्याल से बातचीत को यहाँ विराम दिया जाए। मनु भाई खूब मेमोरीज के साथ हैं, एक और सेशन कभी इसके आगे। मनु भाई बहुत बहुत शुक्रिया, वी आर थैंक यू, वेरी थैंकफुल टू यू।